Hi friends, how are you? Myself Bobby Croy from the Mathematics Icon channel, your mathematics teachers. So as I told you that from today onwards, I am going to start class 10th mathematics. And I was thinking that I will start this trigonometry chapter for class 10, because in trigonometry and this application of trigonometry, most of the students are facing a lot of problems. And just I am trying to eradicate all the problems and all the things whatever is confronted till now in mathematics regarding this trigonometry and this application of trigonometry. Class 10, CBSE, ICC and all the state boards, English medium students, you can join my classes, and the other mediums students, they can also join my classes, and they if they will feel comfortable with this Hindi and English languages, then you can continue the classes. And if you are not comfortable, then tell me, just sir, I am from Bengali medium, then I will start a new channel for the Bengali medium students and those who are actually this enlisted in the Bengali medium background schools, then you can tell me, I will start Bengali medium I will start a channel for the Bengali medium students also. Okay, so in this lecture I am going to start very interesting and very important concept, trigonometry for class 10. Trigonometry kya hota hai? Trigonometry naam mein to bahut sundar ek feel aa raha hai. Trigonometry त्रिकोणमिति बंगाली में उसको बोला जाता है, या फिर हिंदी में बोला जाता है उसको त्रिकोणमिति. ओके, कहां से आया त्रिकोण? त्रिकोण दैट मींस ट्रायंगल. ओके, मिति दैट मींस स्टडी एंड रिसर्च, व्हाटएवर इट इज. सो दैट मींस यू हैव टू डील विद द ट्रायंगल्स, एंड दिस स्टडी एंड दिस रिसर्च इज कॉल्ड ट्रिगोनोमेट्री. दैट मींस द सब्जेक्ट नेम इज ट्रिगोनोमेट्री. So in trigonometry, it is sure that we have to deal with the triangles. Okay. So trigonometry में triangles से deal करना ये तो sure है, ठीक है? अब trigonometry में जो class 10th level का जो trigonometry है, उसमें सबसे पहला जो introduction हुआ है, वो है ratios, trigonometric ratios. यहाँ से trigonometry शुरू हुआ है, trigonometric ratios. So what do you mean by trigonometric ratios? सबसे पहले trigonometry शुरू करने से पहले आपको ये जानना है, ये जो trigonometric ratios आप लोग बोल रहे हैं, ये सिर्फ applicable है for the right angle triangle. So that means आपको अगर trigonometric ratios सीखना है, तो आपको जानना है right angle triangle के बारे में. So what is the right angle triangle and what are the characteristics of राइट एंगल ट्राइंगल है, जस्ट लेट मी डिस्कस. ओके, सो जस्ट पेन और पेपर लो और शुरू करो. हम लोग इंटरेस्टिंग बहुत लेक्चर्स देंगे और बहुत क्वेश्चंस करेंगे फॉर योर बेटर कन्वीनियंसेस. ओके, सो फ्रॉम अभी सर यू विल गेट मोर एंड मोर कन्वीनियंसेस एंड मोर गाइडेंस. आई थिंक टिल नाउ यू नेवर गेट दिस काइंड ऑफ गाइडेंस वट एवर यू आर गोइंग टू प्रोवाइड. Okay, you are going to be provided. Okay, so now सबसे पहले मुझे राइट एंगल ट्राइंगल के बारे में जानना है. What is the right angle triangle? So it is the right angle triangle. As you all know, the right angle triangle will be like that. Okay, so in right angle triangles, three sides are there. As you all know, three sides are there. This side is called base. This side is called base. This side is called height, and this side is called hypotenuse. Okay, hypotenuse, and this angle obviously 90 degree, and this angle we don't know. ये angle क्या है? हम लोग नहीं जानते. Theta ले लेते हैं, या फिर कुछ भी ले सकते हैं. Alpha ले सकते हैं, beta ले सकते हैं, gamma ले सकते हैं, mu ले सकते हैं, फिर chi ले सकते हैं, फिर actually this chi ले सकते हैं, फिर हाई ले सकते हैं, वट एवर ओमेगा ले सकते हैं. जो क्वेश्चन में दिया जाएगा वही आप लोग यूज करेंगे. तो ये जो एंगल है हम लोग नहीं जानते, इसलिए इसका एक नाम दे दिया थीटा. अब जो ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज है,
ये एक्चुअली है क्या? जैसे जूनियर क्लासेस में हम लोगों ने रेशियो के बारे में मतलब डिस्कस मतलब हम लोगों ने सीखा है, ठीक है, वी हैड लर्न्ड अबाउट दिस रेशियो. व्हाट डज इट मीन? अगर कोई भी फ्रैक्शन हो ए बाई बी, ठीक है, ए का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, बी का वैल्यू कुछ भी हो सकता है. सो दिस फ्रैक्शन कैन बी रिप्रेजेंटेड एज ए इज टू बी, लिख सकते हैं हम लोग ऐसे, कोई मतलब हम लोग ऐसे उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं. कोई भी फ्रैक्शन को हम लोग रेशियो में रिप्रेजेंट कर सकते हैं. तो दिस साइन इज रेशियो, उसको बोला जाता है रेशियो, ठीक है. तो ऐसे हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं. तो यहां पर रेशियो, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, चैप्टर का नाम दो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, ऊपर हेडिंग दे दो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस. तो रेशियोस वर्ड यूज हुआ है, दैट मीन्स मुझे ये रेशियो लेके ही कुछ काम करना है यहां पर, है ना. तो ये क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, क्या है, ठीक है. तो यहां पर एक ट्राइंगल हम लोग सोचेंगे, राइट एंगल ट्राइंगल होना चाहिए, नो अदर एंगल. राइट एंगल ट्राइंगल अगर हो आपके पास, तीन साइड है आपके पास, बेस, हाइट एंड हाइपोटेन्यूज, ये तीनों साइड्स का रेशियो, तीनों साइड्स का रेशियो अगर मैं लू यहां पर, किस टाइप का रेशियो देखो, यहां पर जैसे पॉइंट नंबर वन, रेशियोज हेडिंग दो, रेशियोज हेडिंग दो, रेशियोज, ओके, रेशियोज. तो पहला रेशियो क्या है? रेशियो आप लोग जानते हैं, कोई भी फ्रैक्शन होगा. पहला रेशियो, यहां पर जो रेशियो आप लोग डिस्कस करेंगे, यहां पर सिर्फ ट्राइंगल का जो साइड्स है वो साइड्स का रेशियो ही होगा, ठीक है. तो हाइट बाय हाइपोटेन्यूज, हाइट बाय हाइपोटेन्यूज, ओके. सो इसका नाम अगर मैं दे दूं ए बी सी, दैट मीन्स हाइट मीन्स यहां पर ए बी दिखाई दे रहा है, हाइपोटेन्यूज मतलब ए सी दिखाई दे रहा है. दूसरा रेशियो क्या हो सकता है? दूसरा रेशियो क्या हो सकता है? बेस बाय, बेस बाय हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज, ठीक है, बेस बाय हाइपोटेन, दैट मीन्स बीसी बाय एसी, ठीक. दीज आर ऑल रेशियोज, यू कैन सी मैंने बोला था कि ए बाय बी, कोई भी फ्रैक्शन को हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं. तो व्हाट डज इट मीन? दिस फ्रैक्शंस कैन बी रिप्रेजेंटेड एज द रेशियो साइन, ठीक है. तो थर्ड है हाइट, हाइट बाय बेस, ये तीसरा रेशियो है, ठीक है. तो हाइट मतलब ए बी बाय, सॉरी, ए बी बाय बी सी. सो दीज आर द रेशियोज. अब ये सब रेशियोज को कुछ फंक्शन से डिनोट किया गया है, कुछ यहां पर एक ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन से डिनोट किया गया. तो ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन यहां पर क्या है? देखो ये ए बी बाई ए सी, उसको साइन बोला जाता है, साइन, और एंगल थीटा. ये थीटा कौन सा है? ये वाला एंगल जो होता है वही, ठीक है. बेस बाय हाइपोटेन्यूज को कॉस थीटा से डिनोट किया जाता है, बेस बाय हाइपोटेन्यूज उसको कॉस थीटा बोला जाता है. हाइट बाय बेस उसको टेन थीटा बोला जाता है, ठीक है, ओके. अच्छा, फिर ऐसे ही आरोप, ऐसे ही बहुत सारा रेशियोज आपको मिलेगा. जैसे ये तीन मेन रेशियोज हैं, मेन इंपॉर्टेंट रेशियोज जो है, मेन रेशियोज, मेन रेशियोज, ठीक है, ओके. अब ये यहां पर एक फंक्शन का कॉन्सेप्ट यहां पर इंट्रोड्यूस करना जरूरी था, बट ये फंक्शंस कॉन्सेप्ट आपको इलेवेंथ में जाके मिलेगा, ठीक है. यहां पर मैं ये सब डिस्कस नहीं कर रहा हूं, इनवर्स फंक्शन ऐसा कुछ बहुत सारा है, ये डिस्कस करना पड़ता है, बट यहां पर हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है. ये हम लोग इलेवेंथ में सीखेंगे, इलेवेंथ का लेक्चर्स है, उसमें आप देख सकते हैं कि ये सभी इनवर्स फंक्शन के बारे में डिस्कस किया गया. हम लोग अभी डिस्कस नहीं करेंगे ये सब, ठीक है. अच्छा, तो यहां पर हाइट बाय हाइपोटेन्यूज, उसका तो उल्टा भी तो हो सकता है ना, हाइपोटेन्यूज ऊपर जा सकता है, हाइट नीचे आ सकता है. ऐसा तो नहीं होता, ऐसा तो कोई बाउंड्री नहीं है कि हाइट ऊपर ही रहेगा और हाइपोटेन्यूज नीचे ही रहेगा, ऐसा तो कुछ नहीं. हाइपोटेन्यूज ऊपर भी रह सकता है, हाइट नीचे भी आ सकता है, एसी बाई ए बी. तो इसको जो है हाइपोटेन्यूज बाय हाइट, दैट मीन्स
साइन तो हाइट बाय हाइपोटेन्यूज था, साइन थी, तो ये तो उल्टा हो गया ना, देखो हाइपोटेन्यूज बाय हाइट उल्टा हो गया ना, उसको डिनोट किया जाता है कोसेक, कोसेक थीटा। ऐसे ही सेम हाइपोटेन्यूज बाय बेस, तो यहां पर एसी बाय बीसी, इसको डिनोट किया जाता है सॉरी सेक, ये तो कॉस थीटा था, देखो बेस बाय हाइपोटेन्यूज तो कॉस थीटा था, उसका उल्टा क्या होगा सेक, ठीक ठीक है। सिक्स्थ पॉइंट नंबर सिक्स क्या होगा, बेस बाय हाइट, बेस बाय हाइट, तो बेस बाय हाइट मतलब क्या है, बेस तो मतलब यहां पर बीसी है, बाय हाइट ए बी है, तो दैट मीन्स इसको लिखा जाता है, देखो देखो हाइट बाय बेस तो यहां पर टेन थीटा था, तो उसका उल्टा कॉट थीटा से डिनोट किया जाता है। सो ये जो सब रेशियोज हैं, दीज आर ऑल रेशियोज है कि नहीं, ये सब रेशियोज को कोई ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन से एक्सप्रेस किया गया, इसलिए इसको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज बोला जाता है, ठीक है ओके। तो यहां पर एक केस मुझे मिला, ये जो पहला तीन मिला ये है मेन रेशियोज, और बाकी तीन जो है वो इन्वर्स रेशियोज हैं, है नहीं, सो दैट मीन्स ये जो उल्टा इन्वर्स मतलब है उल्टा, उल्टा रेशियो, दैट मीन्स फोर फाइव और सिक्स, दीज आर ऑल इन्वर्स रेशियोज, इन्वर्स रेशियोज, है नहीं, सो दैट मीन्स मेन रेशियोज तीन है और इन्वर्स रेशियोज उल्टा रेशियोज तीन है, ठीक। तो उल्टा रेशियोज और मेन रेशियोज में क्या क्या यहां पर रिलेशन है, यहां पर साफ साफ मुझे दिखाई दे रहा है कि साइन थीटा का ठीक उल्टा क्या होगा कोसेक थीटा, कॉस थीटा का ठीक उल्टा होगा सेक थीटा, फिर टेन थीटा का ठीक उल्टा होगा कॉट थीटा। तो यहां से एक चीज हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, लिखो लिखो ऐसे लिख लो यहां पर, सो साइन थीटा का ठीक उल्टा क्या होता है कोसेक थीटा, मींस ऐसे लिख सकते हैं ना हम लोग कोसेक थीटा, ठीक है, साइन थीटा और कोसेक थीटा जो एक दूसरे का उल्टा है इनवर्स है, तो ऐसे हम लोग लिख सकते हैं रेसिप्रोकल फंक्शन, रेसिप्रोकल हो सकता है साइन थीटा इक्वल टू वन बाय कोसेक थीटा, और कोसेक थीटा भी क्या होगा वन बाय साइन थीटा होगा, आप लोग देख सकते हैं कोसेक थीटा मतलब क्या है हाइपोटेन्यूज बाय हाइट, तो साइन थीटा क्या था हाइट बाय हाइपोटेन्यूज, तो यहां पर हाइपोटेन्यूज बाय हाइट वन बाय साइन थीटा हो गया ना, उल्टा हो गया, साइन थीटा अगर हाइट बाय हाइपोटेन्यूज हो तो वन बाय साइन थीटा रेसिप्रोकल क्या होगा हाइपोटेन्यूज बाय हाइट, ठीक है। तो ये है पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर टू जाओ, सिमिलरली कॉस थीटा इक्वल्स टू वन बाय सेक थीटा हम लोग लिख सकते हैं, एंड सेक थीटा इक्वल्स टू वन बाय कॉस थीटा भी हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर थ्री टेन थीटा इक्वल्स टू वन बाय कॉट थीटा, आप लोग देख सकते हैं ये थर्ड नंबर और सिक्स नंबर एक दूसरे का उल्टा है, सो दैट मीन्स टेन थीटा को उल्टा वन बाय कॉट थीटा, या फिर कॉट थीटा इक्वल्स टू वन बाय टेन थीटा हम लोग लिख सकते हैं, ठीक। सो दैट मीन्स यहां पर जो एक दूसरे का जो रेसिप्रोकल फंक्शन है यहां पर लिखा गया, तो आप लोग बोलेंगे साइन और कोसेक एक दूसरे का रेसिप्रोकल फंक्शन है, कॉस और सेक एक दूसरे का रेसिप्रोकल फंक्शन है, फिर टेन और कॉट एक दूसरे का रेसिप्रोकल फंक्शन है, ठीक है। अच्छा, अब जो है राइट एंगल ट्राइंगल लेके आप लोग डील कर रहे हैं, राइट एंगल ट्राइंगल लेके आप लोग क्या कर रहे हैं डील कर रहे हैं, तो राइट एंगल ट्राइंगल में तो जो मुगल साम्राज्य था मुगल एम्पायर, वहां से वी नो दैट द पाइथागोरस थ्योरम, मुगल साम्राज्य तब था ना मुगल एम्पायर, वहां से हम लोग को पता है पाइथागोरस थ्योरम क्या है हाइट स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर इक्वल्स टू हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, ये भी एक हेडिंग देखिए लिख कर वी नो दैट द पाइथागोरस थ्योरम, वी नो दैट ये मिटा दे, ठीक है, पॉज करके वीडियो को पॉज करके देख लो, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम दो यहां पर हेडिंग दो पाइथागोरस थ्योरम ओके। कैसे जानते अगर ऐसा एक राइट एंगल ट्राइंगल हो आपके पास, ठीक है,
ये एंगल थीटा होगा, ये 90 डिग्री है, सो ये हाइपोटेन्यूज एंड दैट वन इज हाइट, ओके एंड दैट वन इज बेस। अगर एक राइट एंगल ट्राइंगल, याद रखना दिस पाइथागोरस थ्योरम इज एप्लीकेबल ओनली फॉर द राइट एंगल ट्राइंगल, ओके सो दैट मींस ऑल द थिंग्स एंड ऑल द कॉन्सेप्ट्स ऑफ ट्रिग्नोमेट्री एंड दिस पाइथागोरस थ्योरम आर कंप्लीटली रिलेटेड टू द राइट एंगल ट्राइंगल। सो व्हाट एवर द ट्राइंगल विल बी गिवन इन द क्वेश्चन दैट शुड बी कन्वर्टेड टू, वो आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, किसमें? राइट एंगल ट्राइंगल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब बोलोगे सर यहां पर राइट एंगल कुछ भी दिया, मतलब दे दे मुझे, मैं कैसे, हाउ कैन आई कन्वर्ट दिस एनी ट्राइंगल टू द राइट एंगल ट्राइंगल? जस्ट एक परपेंडिकुलर खींच दो, एक ट्राइंगल का हाइट ड्रॉ कर दो बेस के ऊपर, तभी तो ये राइट एंगल ट्राइंगल में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना? एक हाइट ड्रॉ कर दो, अगर ऐसा ट्राइंगल हो तो यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो बेस के ऊपर, राइट एंगल ट्राइंगल बन जाएगा, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, इधर भी राइट एंगल ट्राइंगल, उधर भी राइट एंगल ट्राइंगल। अगर ऐसा हो, बीच में अगर सीधा लाइन खींचो, इधर एक राइट एंगल ट्राइंगल बन जाए, इधर एक राइट एंगल ट्राइंगल बन जाए। सो ऐसे ही यू हैव टू कन्वर्ट एनी काइंड ऑफ ट्राइंगल टू द राइट एंगल ट्राइंगल फॉर इंट्रोड्यूसिंग दिस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज एंड द पाइथागोरस थ्योरम एज़ वेल। विदाउट यूजिंग दिस पाइथागोरस थ्योरम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इज इनकम्प्लीट, एंड विदाउट यूजिंग दिस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पाइथागोरस थ्योरम इज इनकम्प्लीट। ओके सो एज यू नो दिस पाइथागोरस थ्योरम इज height square plus base square equals to hypotenuse square. So ये a आप box करके रखिए. So that is height, मतलब अगर आप नाम दे दें यहां पर a b c. So a b square plus b c square equals to hypotenuse square. ये Pythagoras theorem का concept है. ठीक है? जो जो मैंने लिखा है सब आप note करिए. These are all trigonometric ratios concept. ठीक है, अब ये पाइथागोरस थ्योरम के ऊपर बेस करके कुछ फॉर्मूलाज बनाया गया ट्रिग्नोमेट्री में, कैसे? यहां पर एक हेडिंग दो ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज। ठीक है, trigonometric identities, that means some trigonometric formulas was constructed by using this Pythagoras theorem. Without using this Pythagoras theorem, we wouldn't get this trigonometric identities. I did other formulas, just say a plus b whole square equals to a square plus 2ab plus b square. It is an identity. The identity, a plus b whole cube ka formula, identity. ठीक है, तो कुछ formulas बनाया गया, तो पहले आप लिखिए क्या क्या फॉर्मूला है। साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। अब थीटा जानते हैं ना कौन सा है, वो ये वाला एंगल जो होगा, ये थीटा होगा। ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। पॉइंट नंबर टू, सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। पॉइंट नंबर थ्री, कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। ये तीसरा हुआ, सो दैट मींस ये तीन प्रॉपर्टी आपके पास है, ये तीन फॉर्मूला, मेन फॉर्मूला ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। ठीक है, यहां से ये ट्रिग्नोमेट्री शुरू हुआ है। ठीक, तो ये तीन फॉर्मूला ट्रिग्नोमेट्री के अंदर है। ठीक, अब ये तीनों फॉर्मूला कहां से आया, कैसे आविष्कार हुआ, कैसे हम लोग मान ले ये तीनों फॉर्मूला सही है? हाउ डू यू नो दैट दिस थ्री फॉर्मूलास आर ट्रू? We have to check it. Okay? हम लोग चेक करेंगे। अब देखो ये आप लोगों ने सब लिख लिया, यहाँ पर जितना लिखा हुआ है सब आप लिखिए। अब एक के बाद एक हम लोग यहाँ पर वो आइडेंटिटीज को थोड़ा देखेंगे, चेक करेंगे ये सब कैसे आया। ठीक है, तो लिखो, we know that, यहाँ पर लिखो, we know that एक राइट एंगल ट्राइंगल है ए बी सी, ये 90 डिग्री, तो दैट मीन्स ये हाइपोटेन्यूज, ये हाइट और ये बेस। ठीक है, ये हम लोग जानते हैं। अब वी नो दैट, देखो हाइट स्क्वायर
प्लस बेस स्क्वायर इक्वल्स टू हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम। हाइट स्क्वायर मींस एबी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर इक्वल्स टू एसी स्क्वायर। ठीक है, ये तो पाइथागोरस का फॉर्मूला। अब मुझे पहला ये प्रूफ करना है, दिस इसका प्रूफ करना है। कैसे रे भाई, ये प्रूफ कहां से आया? ठीक है, अब मुझे बोलिए साइन थीटा जो मैंने रेशियो मतलब लिखा था, साइन थीटा मतलब क्या है? हाइट बाई हाइपोटेन्यूज, मतलब हाइपोटेन्यूज वाला पार्ट एक फ्रैक्शन है ना, हाइट बाई हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज नीचे है, डिनोमिनेटर पार्ट में। कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज, बेस बाय हाइपोटेन्यूज, मतलब कॉस थीटा के केस में भी हाइपोटेन्यूज डिनोमिनेटर पार्ट में। तो ये जो फिगर आपको दिखाई दे रहा है, यहां पर हाइपोटेन्यूज कौन सा है? ए बी नो, बी सी नो, ए सी, ए सी यहां पर हाइपोटेन्यूज है। तो अगर ए सी यहां पर हाइपोटेन्यूज है, इसका मतलब क्या होता है? ए सी डिनोमिनेटर में रहना चाहिए प्रूफ लाने के लिए, बिकॉज साइन थीटा एंड कॉस थीटा इज देयर। सो इफ यू वांट टू गेट द प्रूफ, देन दिस हाइपोटेन्यूज पार्ट दैट मींस ए सी वो डिनोमिनेटर में रहना चाहिए। अब हम डिनोमिनेटर में कैसे लेके जाएंगे उसको? देखो इसका प्रोसेस है, अगर मैं पूरा जो ये इक्वेशन है उसको अगर मैं एसी से डिवाइड कर दूं, अब अनफॉर्चुनेटली यहां पर स्क्वायर है तो मुझे भी स्क्वायर यूज करना पड़ेगा, एबी स्क्वायर बाय एसी स्क्वायर, बीसी स्क्वायर बाय एसी स्क्वायर एंड एसी स्क्वायर बाय एसी स्क्वायर। पूरा इक्वेशन को मैंने एसी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया है, क्योंकि एसी तो नीचे रहना चाहिए, हाइपोटेन्यूज नीचे रहना चाहिए, है कि नहीं? तो इसलिए मैंने एसी को डिवाइड में ला दिया। तो यहां पर देखो एसी स्क्वायर कैंसिल, यहां पर ए बी बाई ए सी होल स्क्वायर, फिर बी सी ऐसे लिख सकते हैं ना, होल स्क्वायर बाई एस जस्ट एंड वन। अब मुझे थोड़ा वो इनिशियल लेवल में जो हम लोगों ने लिखा है साइन थीटा इक्वल्स टू ए बी बाई ए सी, बी सी बी सी बाई ए सी, ठीक है, ये ए बी बाई ए सी मतलब क्या है? हाइट बाई हाइट बाई हाइपोटेन्यूज है ना, हाइट बाई क्या है? हाइपोटेन्यूज होल स्क्वायर, और ये बेस बाई हाइपोटेन्यूज होल स्क्वायर इक्वल्स टू वन। ये किसका फॉर्मूला है? साइन थीटा का है ना, तो साइन थीटा होल स्क्वायर प्लस ये किसका फॉर्मूला है? कॉस थीटा होल स्क्वायर इक्वल्स टू वन। सो दैट मीन साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। ये पहला वाला प्रूफ आ गया, पहला वाला प्रूफ इज कंप्लीटेड। ओके, अब सेकंड प्रूफ में जाए, सेकंड प्रूफ, तो ये पॉइंट नंबर वन देखे रखो, पहला प्रूफ। अब सेकंड प्रूफ में अगर जाएंगे, फॉर्मूला तो वही होगा, यही होगा, यहां से थोड़ा चेंज होगा जिससे हम लोगों ने डिवाइड किया है। समझ में आया ना सबको? ओके, इफ यू कांट अंडरस्टैंड देन यू कैन एक्चुअली दिस यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। ओके, दिस कमेंट सेक्शन विल बी ओपन, नो प्रॉब्लम। नाउ अब सेकंड प्रूफ जो है sec square theta और tan square, मतलब sec theta और tan theta रिलेटेड है। अब मुझे बोलो sec theta मैंने क्या लिखा था? हाइपोटेन्यूज बाई बेस, हाइपोटेन्यूज बाई बेस, tan theta मतलब हाइट बाई बेस, मतलब दोनों में ही बेस नीचे है डिनोमिनेटर में। अब इस फिगर में बेस किससे डिनोट हुआ है? बीसी से डिनोट हुआ है, दैट मींस बीसी नीचे रहना चाहिए, डिनोमिनेटर में रहना चाहिए, ऊपर रहने से नहीं होगा। अब बीसी अगर डिनोमिनेटर में रहना चाहिए तो हम लोगों को किससे डिवाइड करना है? बीसी स्क्वायर से डिवाइड करना है, दैट मींस इस इक्वेशन को हम लोग बीसी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। वी विल हैव टू डिवाइड द होल इक्वेशन बाय बीसी स्क्वायर, बीसी स्क्वायर बाय बीसी स्क्वायर इक्वल्स टू एसी स्क्वायर बाय बीसी स्क्वायर। ठीक है, अब यहां पर बीसी स्क्वायर तो कैंसिल, तो यहां पर ए बी बाई बी सी होल स्क्वायर वन, और इधर ए सी बाई बी सी होल स्क्वायर। ए बी मतलब हाइट बाई बेस होल स्क्वायर प्लस वन इक्वल्स टू, ये है हाइपोटेन्यूज बाई बेस होल स्क्वायर। सो हाइट बाई बेस इसका मतलब क्या है? टेन थीटा होल स्क्वायर है ना, टेन थीटा है ना इसका फॉर्मूला, थोड़ा देखो फर्स्ट पेज में,
टेन थीटा होल स्क्वायर, इधर प्लस वन और इधर सेक थीटा होता है, ठीक है। तो अगर मैं देखो टेन थीटा को उधर लेके चले जाऊं तो क्या होता है, ये तो होल स्क्वायर मतलब सेक स्क्वायर थीटा होता है, इसको मैं उधर लेके जा रहा हूं माइनस टेन स्क्वायर थीटा, और वन तो है ही यहां पर। आगे ना प्रूफ, आगे आपका सेकंड प्रूफ, सेकंड फॉर्मूला प्रूफ हो गया, है कि सेकंड फॉर्मूला प्रूफ हो गया, फिर समझ में आया। ओके, इफ यू लाइक माय वीडियो देन प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक शेयर कमेंट एंड दिस प्लीज पुश द बेल आइकन आल्सो, बिकॉज इफ यू आर नॉट पुशिंग दिस बेल आइकन देन व्हेन एवर दिस न्यू वीडियोस विल बी अपलोडेड यू विल नॉट गेट द नोटिफिकेशंस। Okay, so if you want to get the notification that no sir actually has uploaded this video for class 10, okay, so this notification bell should be pushed. Now third part, third proof जो है और ये तो सेम ही रहेगा, third part proof करना है, ठीक है। आज हम लोग सिर्फ बेसिक पढ़ेंगे, फिर उसके बाद शुरू करेंगे हंगामा, ठीक है, हंगामा शुरू करेंगे सब मिलके। अच्छा, तो यहाँ पर एक्सिस्ट है, अब मुझे बोला थर्ड पार्ट प्रूफ करना है, ये कोसेक थीटा एंड कॉट थीटा। कोसेक थीटा में क्या होता है, हाइपोटेन्यूज बाई हाइट, हाइपोटेन्यूज बाई हाइट। देखो कोसेक थीटा का मैंने लिखा है रेशियो, कोसेक थीटा एक रेशियो है, वो रेशियो मतलब कौन सा रेशियो है, हाइपोटेन्यूज बाई हाइट। कॉट थीटा मतलब बेस बाई हाइट, मतलब कोसेक थीटा में हाइट नीचे है, कॉट थीटा में भी हाइट नीचे है। तो हाइट अगर नीचे है, यहां पर हाइट का नाम क्या है, एबी, एबी नीचे रहना चाहिए, फिगर में देखो एबी है ना, एबी कहां पर रहना चाहिए, नीचे रहना चाहिए। अगर आपको एबी को नीचे लाना है, इफ यू वांट टू ब्रिंग दिस एबी टू द डिनोमिनेटर पार्ट, देन वी विल हैव टू डिवाइड द होल इक्वेशन बाई व्हाट, एबी। So that means AB square by AB square plus BC square by AB square and AC square by AB square. यहाँ पर AB square, AB square कैंसिल, there is one, और यहाँ पर BC by AB whole square equals AC by AB whole square. अब हम लोग यहाँ पर one plus BC मतलब base by height, base by height whole square, और यहां पर hypotenuse by height whole square. So ये सब ratios हम लोग जानते हैं, ये ratio कौन सा है, cot है, cot square theta हो जाएगा, whole square है, और ये जो है hypotenuse by height, ये कौन सा ratio है, cosec का है, cosec theta, cosec square हो जाएगा। अब cot square theta को उधर side change करके लेके चले जाओ, मतलब यहां पर वन को एक साइड में रखना रखना है और बाकी सबको एक ही साइड में लेके जाना है। सो कोसेक स्क्वायर थीटा, ये कॉट स्क्वायर थीटा को उधर लेके जाऊंगा, माइनस कॉट स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन। ये है आपका तीसरा प्रूफ, थर्ड प्रूफ। ओके, सो दिस व्हाट एवर इज डिस्कस्ड इन दिस वीडियोस, दिस आर द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। नाउ ऑन दिस बेसिस we will move to the further step, we will move to the further level concepts. Actually this base concepts is this, okay, only these things, okay. So after that this complementary angles, supplementary angles, this type of concepts should be introduced, but not today, in the next lecture. First lecture hum log aaram se sikhenge, aaram se karenge, theek hai. Fir uske baad regarding this things and regarding this actually this this concepts, we will solve study questions, RT Sharma questions, and I want to tell you that the whole RT Sharma questions will be solved. Whatever the questions are important for your board, all the questions will be discussed and all will be done also. Okay, so don't fear, Abhik sir is here. Okay, so NCERT exercise questions भी हम लोग full solve करेंगे, RT Sharma भी हम लोग मतलब हम लोग full solve करेंगे. वट एवर द क्वेश्चन आर इम्पोर्टेंट फॉर द बोर्ड लेवल एग्जाम, देन दैट विल बी डन, नो प्रॉब्लम। ओके, इन 11th एंड 12th, जस्ट आई एम फॉलोइंग द होल आर्टिकल ऑफ बुक्स एंड
एंड सम स्टूडेंट्स एक्चुअली दे नो वेरी वेल दैट विदाउट आर्य शर्मा बुक आई एम इनकम्प्लीट ओके आई विल हैव टू फॉलो दिस आर्य शर्मा ओके बिकॉज दिस आर्य शर्मा नेम एंड दिस बुक्स एंड द पेज नंबर्स आर कंप्लीटली मिक्स्ड विद माय ब्लड ओके सो विदाउट आर्य शर्मा दिस मैथमेटिक्स इज नथिंग बट यस एनसीईआरटी बुक्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द बेसिक कॉन्सेप्ट्स Just if you want to actually this clear the basic concepts, if you want to actually this face the actual chapter in the initial level, then this NCERT books is very, very important. And some questions also will be there, those who are very, very important for the board level exam. That will be done also. Okay? So no need to think about these things. Just stay connected with my channel and with me as well. And that will see that after some time, you will be fully confident in mathematics subject as well. And you will get 90% above 100 out of 100 marks in this mathematics subject. And that will be helpful in 11th and 12th as well. Because I know very well in 11th and 12th what type of disturbances used to be there and what type of problems used to be faced by this 11th and 12th students. I know very well because I have this almost 10 to 11 years experience. And for class 10, I have this experience near about 15 years. Okay, so I know very well what type of questions and what type of concepts should be given to the students so that they can inculcate the concepts as well. Okay, so thank you very much. आज के लिए सिर्फ इतना ही है. हम लोग next lecture में शुरू करेंगे problem solving. Okay, so thank you very much for joining the classes. Okay, and please. Subscribe, like and share my channel and share with your friends, neighbors and your classmates also. Okay, so that they can see the channel, they can see the lectures and so that they can subscribe the channel as well. Okay, so for the better experience. Okay, so milte hain next lecture mein. Till then stay safe and stay healthy. Bye and Jai Hind.